आज जब मैं मिट्ठू को देखने गई तो मैंने देखा कि वो रसगुल्ला खा रहा था। तो मैंने उसका रसगुल्ला उससे छीन लिया और प्लेट हटा दिया, तो वो मुझे कुछ इस तरीके से देखने लगा। उसके बाद फिर वो वापस आ गया अपना रसगुल्ला लेने, तो मैंने फिर से प्लेट हटा के उसे ढकेल के उसके जगह पर वापस हटा दिया। तो वो घूम के अपने पिंजरे की ओर चला गया। तो मैंने उसे पकड़ा और उसे उसके पिंजरे में डाल दिया और उसका दरवाज़ा वापस से लगा दिया। उसके बाद मैं उसे रसगुल्ला दिखा के ललचाने लगी। उसके बाद वो गेट खोलने की कोशिश करने लगा और पिंजरा में ऊपर नीचे करने लगा, और फिर वो कुछ इस तरीके से मुझसे मिठाई मांगने लगा। देखा।